हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। वेल, आज मैं आपसे हमारी फैमिली की ट्रेडिशनल और बहुत ही काम करने वाली 3 होम रेमेडीज शेयर करने वाली हूँ जो कि बच्चों को कफ, कोल्ड एंड सर्दी खांसी में बहुत ही आराम देती हैं। ये वो 3 रेमेडीज़ हैं जो हम जनरेशन से फॉलो करते आए हैं एंड ये श्योर शॉट वर्क करती हैं। अगर आपके बेबी को बहुत ज़्यादा ज़ुकाम या फीवर एंड प्रॉब्लम कुछ है तो आप डेफिनेटली मेडिकेशन लीजिए, बट उसके साथ ही आप ये घरेलू नुस्खे ज़रूर ट्राई कीजिए क्योंकि ये बहुत अच्छा काम करते हैं और आपके बेबी को नेचुरली रिलीफ देंगे। और हल्की फुल्की सर्दी खांसी में तो ये डेफिनेटली आपके बेबी को बिना मेडिसिन के भी ठीक कर देंगे। आज मेरे साथ मेरी मदर इन लॉ हैं, वो आपको बताएंगी कि ये 3 रेसिपीज़ क्या हैं, ये रेमेडीज़ क्या हैं। Please press the subscribe button and hit the bell icon for a lot of more videos on motivation, baby care and healthy lifestyle. Welcome to our family. हेलो। जो घरेलू उपचार हैं उसमें सबसे जो ज़रूरी है वो होता है गाय के घी में सेंधा नमक डाल के उसको गरम कर लेते हैं और उसको इतना गरम करते हैं कि थोड़ा सा धुआं जैसा निकलने लगे, फिर उसको गैस बंद कर देंगे। जब वो ठंडा हो जाएगा तो उसको एक किसी भी बॉटल में आप भर के रखिए और जब भी वो सर्दी होती है और कंजेशन होता है, नाक जाम हो जाएगी या गले में कफ फंसा सा बच्चे के लगेगा तो आप उसको जैसे लोग विक्स लगाते हैं उसकी वैसे ही वो नाक के इस पोर्शन में और गर्दन में और गले में उसको लगा देते हैं और लगाने के बाद उसको बच्चे को ढक देते हैं कि उसको फिर बहुत ठंडा मौसम या ठंडा वेदर या ठंडी हवा ना लगे। तो ये तुरंत आराम करता है, नाक तुरंत खुल जाती है और बच्चा बहुत आराम से सांस लेते हुए सो जाता है। इनफैक्ट प्रेगनेंसी में मुझे भी 8th मंथ में आई थिंक बहुत ज़्यादा सर्दी खांसी हो गई थी, तो डॉक्टर्स की मेडिसिन तो चल ही रही थी। माँ ने मुझे वो गाय के घी वाला वो नमक वाला दिया था लगाने के लिए एंड वो इतना अच्छा काम किया। तो आप बड़े घर में हैं, उनको भी अगर ये प्रॉब्लम है तो आप ट्राई कर सकते हो। थोड़ा सा जलता है तो मे बी 6 मंथ्स तक के बच्चों के लिए शायद ना यूज़ करें और उसके बाद के बच्चों के लिए तो आराम से यूज़ कर सकते हैं और बहुत ही बेनिफिशियल होता है, बहुत अच्छा काम करता है। उसकी स्मेल थोड़ी अच्छी नहीं लगती है, लेकिन ये है कि काम बहुत करता है और हर उम्र के लोग उसको यूज़ कर सकते हैं। बच्चों के साथ साथ बड़ों के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद है। अगर ब्रोंकाइटिस या ऐसा कुछ होता है तो उसमें वो लगाने से कफ जो है वो डिज़ोल्व हो जाता है। अच्छा। वो बहुत फ़ायदा करता है। तो पहली तो रेमेडी ये है। दूसरी रेमेडी है कि कड़ुआ तेल में ना, जिसको राई का तेल बोलते हैं और हम लोग कड़ुआ तेल भी बोलते हैं, मस्टर्ड ऑयल भी बोलते हैं। मस्टर्ड ऑयल, हाँ। उसमें मस्टर्ड ऑयल में आप थोड़ा सा अजवाइन और लहसुन, लहसुन को छील के उसको कट करके उसको उसमें डाल के उबाल लेंगे और गरम कर लेंगे उसको और उसके बाद उसको भी ठंडा करके बच्चों के तलवे में, हाथ में और पैर के तलवों में उसको लगा दिया करेंगे। तो लगाएंगे तो उससे भी सर्दी में बहुत आराम होता है। कफ एंड कोल्ड हल्का फुल्का जो रहता है वो अच्छा हो जाता है। इनफैक्ट ये भी रेमेडी जो है वो बड़े से बच्चे सबके लिए काम करती है। और मतलब जो ऐसी जगहों पे रहते हैं जहाँ पे बहुत ज़्यादा ठंड पड़ती है, जैसे टेम्परेचर 5 डिग्री 3 डिग्री चला जाता है, उन लोगों के लिए ये सजेशन है कि रोज़ रात में लगा सकते हैं ना। रोज़ रात में अगर आप लगा दें थोड़ा सा बच्चे के तलवे में या बड़ों के भी, तो वो बहुत अच्छा काम करता है। आपके बच्चे को सर्दी जुकाम पहली बात तो होगा ही नहीं, बहुत मुश्किल है कि फिर उसके बाद हो। अगर हुआ तो फिर तो और भी मेडिसिन हैं, खैर ये आप ज़रूर चालू रखें, बहुत अच्छा काम करता है ये भी। और फिर तीसरी रेमेडी में ये है कि अजवाइन का जो स्मेल होती है, धुआं, वो ऐसे महाराष्ट्र वगैरह में तो बहुत ज़्यादा कॉमनली जो मालिश वाली होती हैं वो लोग धुआं बाकायदा करती हैं बच्चे के साथ अजवाइन डाल के, किस आग में या कैसे भी, लेकिन वो धुआं अच्छी चीज़ नहीं है। तो हम लोग उसको क्या करते हैं कि अजवाइन को तावे पे सेंक लीजिए, जब वो स्मेल उसमें आने लगे तो उसकी एक कपड़े की पोटली बना लेते हैं और वो पोटली में स्मेल रहती है। वो बच्चा जहाँ सो रहा है उसके अगल बगल कहीं ऐसी जगह रख देंगे जहाँ उसकी स्मेल उसके नाक में आती रहे। ये भी हल्के फुल्के कोल्ड और कफ के लिए, बहुत कंजेशन के लिए बहुत फ़ायदा करता है। इनफैक्ट हमें याद है वरू को जब वो 1-1.5 महीने का था तो हल्की सी सर्दी जुकाम हो गया था, तो माँ वो तवे पे भून लेते हैं ना, जैसे अजवाइन को भून लेते हैं जैसे तवे पे, उसकी स्मेल लाकर माँ कमरे में डालती थी एंड वो मलमल के कपड़े में या कोई पतले कपड़े में, बहुत मोटे कपड़े में रखेंगे तो वो स्मेल बाहर ही नहीं आएगी। तो ये तीसरी रेमेडी थी जो बहुत ही अच्छा काम करती है।
आप ये सभी रेमेडीज़ ट्राई कीजिए। हमारे घर में ऑलमोस्ट हर बच्चे के लिए ये रेमेडीज़ ट्राई हुई हैं। हाँ, वरु के लिए तो किया ही हम लोगों ने, वरु के डैडी के लिए भी ये सब रेमेडीज काम आई हैं। तो बहुत टाइम से चली आ रही हैं। और अगर आपको भी कोई और होम रेमेडीज़ पता है तो ज़रूर कमेंट सेक्शन में लिखकर बताइए, वो और भी लोगों तक पहुंचेंगी और सबके लिए हेल्पफुल होंगी। और आशा करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया होगा तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिए। हम और भी बहुत सारे ऐसे ही यूज़फुल वीडियोज़ आपके लिए लेकर आते रहेंगे।